Have you ever tried to keep your eyes open while sneezing? Why do they shut automatically? छींक एक खुद का रद्द-ए-अमल है जिसे आपका दिमाग कंट्रोल करता है। जब छींक आती है तो दिमाग एक ही वक्त में चेहरे के कई पट्टों को सिग्नल भेजता है, जिनमें पलकें बंद करने वाले पट्टे भी शामिल होते हैं। और नहीं, अगर आंखें खुली हों तो छींक से आंखें बाहर नहीं निकल जाती। ये सिर्फ एक मशहूर गलतफहमी है। आपके जिस्म की कौन सी अजीब बात आप जानना चाहते हैं? मज़ीद हैरानकुन हक़ाइक़ के लिए फॉलो करें।